أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين قاتم النبيين شفيع المذنبين النبي المؤيد ورسول المصدق مولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين من يومنا هذا إلى يوم الدين لعنة الله على أعدائه الأجمعين آمين يا رب العالمين قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير حاضرین محفل السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی ابھی جس آیت کریمہ کی تلاوت کا میں نے شرف حاصل کیا ہے, قرآن کریم کی سورہ الحجرات کی آیت کہ جس میں ارشاد باری تعالیٰ ہو رہا ہے, پروردگار عالم کا ارشاد ہو رہا ہے کہ اے انسان, ہم نے تمہیں ایک مرد اور عورت سے خلق کیا, تمہیں شاخیں اور قبیلے قرار دی تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو, بے شک خدا کے نزدیک تم میں سب سے معتبر وہ ہے کہ جو سب سے زیادہ متقی ہے, کہ خدا علیم و قبیر ہے. خداوند کریم نے اس آئے کریمہ کے ذریعے سے دو چیزوں کو واضح کیا ہے. سب سے پہلے تو یہ کہ خداوند کریم فرماتا ہے کہ معاشرے کی اگر تشکیل ہوئی ہے تو مرد و زن کے ذریعے سے, اور پھر پروردگار کہتا ہے کہ تم میں سے سب سے بہترین وہ ہے کہ جو سب سے زیادہ متقی ہے. سبحان اللہ, خداوند عالم نے انسان کی تشکیل کی ہے, انسان کو خلق کیا ہے, معاشرے کی تشکیل کے لیے قوانین ہم پر نافذ کیے ہیں, اور اگر انسان الہی نظام پر اپنی زندگی کو گزارے تو ایک ایسا معاشرہ تشکیل میں آئے کہ جو خود اپنے آپ میں جنت کا نمونہ بن جائے. اسی آئے کریمہ کی زیر روشنی الحمدللہ پہلی محرم سے ہم نے جانا کہ خداوند کریم نے دین اسلام میں عورت کا کیا رتبہ رکھا ہے. اگر اسلام کے قوانین کے پیش نظر عورت اپنی زندگی کو گزارتی ہے تو وہ اپنے شایان شان مقام اور منزلت پر پہنچ جاتی ہے. الحمدللہ اس کا گھر جنت کا نمونہ بن جاتا ہے. ہم نے یہ بھی جانا کہ حجاب عورت کے لیے حد بندی نہیں ہے بلکہ اس کا وقار ہے. اس حجاب کے ساتھ وہ اپنے اقتصادی زندگی یعنی اکنامک لائف, اپنی سماجی زندگی یعنی سوشل لائف, اپنی معنوی زندگی اسپریچول لائف کو بھرپور انداز سے جی سکتی ہے اور کمال کی منزلوں کو طے کر سکتی ہے. آج دل چاہتا ہے کہ عورت کے ایک ایسے اہم ترین پہلو پر, اس کے زندگی کے ایک اہم ترین گوشے پر ہماری گفتگو ہو کہ جو عورت ایک بیٹی کا بھی کردار نبھاتی ہے, ایک
जौजा का भी किरदार निभा रही है और एक माँ का भी किरदार निभा रही है। यानी घरेलू जिंदगी हर इंसान का एक अहम तरीन पहलू है और खुदावंद करीम ने औरत को यहाँ पर तमाम हुकूक़ से भी नवाजा है और उसे कुछ जिम्मेदारियाँ भी दी हैं। और औरत की ये जिम्मेदारी है कि जहाँ वो अपने मानवी एतबार से, इल्मी एतबार से, इक्तिसादी एतबार से तरक्की की फ़िक्र करे, वहीं उसे चाहिए कि उसकी अहम तरीन ज़िंदगी का पहलू यानी बजाते ख़ुद वो एक बेटी, एक जौजा, एक माँ के किरदार में खड़ी उतरे, वालिदैन की इताअत करे, शौहर की नफ्से हयात बने, खानादारी करे, शौहरदारी करे और अपने बच्चों की बेहतरीन तरबियत करे। औरत सबसे पहले अपने ज़िंदगी में एक अहम तरीन किरदार निभाती है बेटी के हैसियत से। खुदावंद करीम ने इस बेटी को रहमत करार दिया। बेटी बाप के लिए जीनत है, फ़ख्र का बायस है, अल्हम्दुलिल्लाह। बेटी बाप के लिए वक़ार का बायस है। खुदावंद करीम ने एक बेटी को इतना हक़ दिया कि जिस ज़माने में औरत की कोई हकीकत नहीं थी, वहाँ बेटी को मीरास में परवरदिगार आलम ने हक़ देकर बता दिया कि औरत की कितनी क़द्र मंजिलत है। औरत को मीरास में एक तिहाई हिस्सा उसका हक़ है, जिसे हर इंसान को अदा करना ज़रूरी है। अब बाज़ लोग ये सवाल करते हैं, आज जो सोशल राइट्स पर दावा कर रहे हैं या लेडीज़ वुमेन इक्वल राइट्स की बातें कर रहे हैं, वो सवाल करते हैं कि इनहेरिटेंस में औरत को दीन इस्लाम ने सिर्फ एक तिहाई हक़ क्यों दिया। मैं उनके लिए कहूँ कि दीन इस्लाम एक ऐसा प्रैक्टिकल मज़हब है कि जो इक्वल राइट्स तो दे रहा है मगर आइडेंटिकल राइट्स नहीं है। यानी राइट्स अदालत के हैं, अदालत के हुकूक़ परवरदिगार आलम ने हर इंसान को दिए हैं, मगर ये हक़ यकसा नहीं है, आइडेंटिकल नहीं है। मर्द की ज़िम्मेदारी है कि वो अपने वालिदैन की देखभाल भी करे, अपने बीवी की देखभाल भी करे। नानो नुक्ते की ज़िम्मेदारी, औलाद के नानो नुक्ते की ज़िम्मेदारी मर्द पर है, मगर औरत तमाम इस ज़िम्मेदारी से बरी है। और खुदा ने इनहेरिटेंस में उसे 1/3 शेयर दिया है, सुभान अल्लाह। अब चलिए, जहाँ हमने बेटी का हक़ देखा तो देखें कि बेटी की ज़िम्मेदारी क्या है। बेटी की अहम तरीन ज़िम्मेदारी यह है कि वो अपने वालिदैन की इताअत करे, वालिदैन की ज़ीनत बने। अगर एक बेटी का सही अंदाज में ज़िंदगी का सलीखा सीखना है तो चलिए शहज़ादी की ज़िंदगी पर नज़र डालें कि बीवी ने मुख्तसर सी ज़िंदगी में ऐसी बेटी का किरदार निभाया कि वो अय्याम कि जहाँ रसूल अल्लाह सबसे ज़्यादा गमगीन हैं, अय्याम हुज़्न में रसूल अल्लाह को बेटी ने अपनी माँ की तरह संभाला है, आपकी मुशीरा भी बनी है। ये वो वक्त की एक ही साल में चंद दिनों के फासले में रसूल अल्लाह ने अपने ज़िंदगी के दो अहम तरीन अफराद को खो दिया है। एक तरफ तो जनाब अबू तालिब मोहसिन इस्लाम इस दुनिया से चले गए और दूसरी तरफ आपकी शरीक हयात उम्मुल मोमिनीन शहज़ादी खतीजा सलामुल्लाहि अलैहा का विसाल हो गया। तो अपनी बेटी ने यानी रसूल अल्लाह की बेटी ने अपने बाबा को एक माँ की तरह संभाला, उनकी हिफाजत भी की, उनकी मुशीरा भी बनी और ता क़यामत तक हर औरत को बता दिया कि एक बेटी की ज़िम्मेदारी क्या है। हर औरत अपनी ज़िंदगी में एक दूसरा किरदार निभाती है और वो एक जौजा का किरदार है। देखिए, जौजा के लिए कितने हुकूक़ परवरदिगार ने दिए, कल की मजलिस में हमने इसकी तफसीली गुफ्तगू की थी, डिटेल में हमने इसका ज़िक्र किया। मुख्तसर अंदाज में ये कि परवरदिगार आलम ने शौहर को औरत का कवाम भी बनाया है और उसके नानो नुक्ते की ज़िम्मेदारी भी शौहर की है। अर्रिजाल कवामुन निसा कहकर परवरदिगार ने बता दिया कि औरत का वो प्रोटेक्टर भी है और प्रोवाइडर भी है। और अगर एक मर्द एक औरत की घर में
हाथ बटाता है, मदद करता है, तो खुदावंद करीम उसे इतना अजर सवाब अता करता है कि आखा इनामदार फरमाते हैं कि ये बड़े गुनाहों का कफारा भी है और जन्नत की हूरों का महर भी है। सुभान अल्लाह। फिर कहा कि मर्द की जिम्मेदारी है कि औरत के नानो नुक्ते का फिक्र करे, उसकी औलाद के नानो नुक्ते की जिम्मेदारी मर्द पर है, और खुदा ने इतना ज्यादा उसे अजर सवाब रखा कि अगर कोई मर्द रिस्क हलाल की तलाश में घर से निकलता है तो नामे आमाल में मुजाहिद का सवाब दर्ज होता है। सुभान अल्लाह। अब औरत की क्या जिम्मेदारी है का जहां उसे इतने हुकूक से नवाजा है, जिम्मेदारी यह है कि वो अपने शौहर की ताबेदार हो और शौहर की अमीन भी हो। देखिए अमीन ये कि जब उसकी गैर मौजूदगी में उसके घर की इस तरह हिफाजत करे कि जैसे खुदा हिफाजत कर रहा हो। और ताबेदारी का मतलब यह है कि शरई एतबार से खुदावंद करीम ने जो शौहर को हक अदा किया है उस हुकूक की हिफाजत करे और ताबेदारी करे। यानी औरत की जिम्मेदारी है कि वो अपने खानदारी में, शौहरदारी में अपनी जिंदगी को गुजारे, अपने शौहर को अपने अमाल से राजी करे। औरत की जिम्मेदारी है कि वो अफू दरगुजर से अपनी जिंदगी को गुजारे, हर छोटी गलती को माफ कर दिया जाए। औरत की एक अहम तरीन जिम्मेदारी यह भी है कि वह अपने शौहर की नफ्स ईमान है, तो अपने खानवादे की ईमान की हिफाजत भी औरत के जिम्मे है। खुदा न खास्त कहीं ऐसा ना हो कि रोज़ क़यामत हमें इसका जवाब देना पड़े। परवरदिगार आलम ने कुरान मजीद में कहा कि रोज़ क़यामत जब लोगों को दोजख में ले जाया जाएगा तो पहले आने वाला गिरोह अपने साथ वाले लोगों को और पीछे आने वाले गिरोह को खुदा की बारगाह में उन पर लान करेगा और कहेगा कि परवरदिगार इन लोगों को दुगना अजाब देना कि इनकी वजह से हमने दुनिया में मासियत की, गुनाह किया। हर औरत की ये जिम्मेदारी है कि वो अपने शौहर के ईमान की हिफाजत करे, उसके इस्तेताद से ज़्यादा उससे इख्तसादी मुतालबा ना करे। यानी जितनी हैसियत शौहर की है इख्तसादी एतबार से है, इकनॉमिकली वो जितना एफोर्ड कर सके बस इतना ही उससे डिमांड किया जाए, ज़रूरत से ज़्यादा उससे मुतालबा ना करें, न खुदा न खास्ता वो हराम रिस्क का मुहैया करके औरत को दे दे, गुनाहों में मुब्तला हो जाए। औरत की ये जिम्मेदारी है कि वो अपने शौहर की ईमान की हिफाजत करे। अगर एक औरत का किरदार समझना है तो ज़रा नज़र दौड़ाएं शहजादी उम्मुल मोमिनीन खदीजा सलामुल्लाहि अलैहा की, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में ऐसा किरदार बहैसियत ज़ौजा निभाया। तारीख लिखती है कि रसूलल्लाह शहजादी के जाने के बाद जब तक ताहयात रहे हमेशा बीबी को याद किया करते थे। बहुत ही मशहूर हदीस आपकी एक ज़ौजा के हवाले से ये मिलती है कि एक मरतबा आपकी एक ज़ौजा ने कहा कि या रसूलल्लाह आप कितना एक ज़ईफ़ा को याद करेंगे कि खुदा ने आपको एक बेहतर और नौजवान अता कर दी है। देखिए रसूलल्लाह के बारे में कहा गया कि हमेशा शहजादी खदीजा को याद किया करते थे। जब भी बीबी का जिक्र आता था तो आपके लब मुबारक पर तबस्सुम आया करती थी। जब भी कोई गोश्त ज़बह होता था तो सबसे पहले शहजादी खदीजा सलामुल्लाहि अलैहा की सहेलियों में वो गोश्त को रसूलल्लाह तकसीम किया करते थे। रसूलल्लाह ने कहा कि खुदा की कसम खदीजा से बेहतर खुदा ने मुझे दूसरी कोई अता न की, उसने मेरा उस वक्त साथ दिया कि दुनिया वालों ने मेरा साथ छोड़ दिया था। उस वक्त उसने मेरा इंतखाब किया और मेरी जौजियत में आई कि जहां लोग मेरी जाने मुतवज्जह न थे। उस वक्त मुझ पर ईमान लाई कि जहां लोगों ने कुफ्र इख्तियार किया था। उस वक्त मेरी तस्दीक की कि जब लोग मुझे झुटला रहे थे। फिर आखा फरमाते हैं कि खदीजा ने उस वक्त मुझे अपना माल और सरवत अता की कि जहां लोगों ने मुझे महरूम कर दिया था। सुभान अल्लाह। यानी जिंदगी जिए तो ऐसे जिए कि औरत के जाने के बाद भी मर्द को औरत की याद आए, वो हमेशा उसका जिक्र खैर करे।
सुभान अल्लाह। अगर सही हकीकी माने में जौजा का किरदार समझना है तो शहजादी कौनैन की ज़िंदगी पर नज़र करें कि तारीख़ में कहीं नहीं मिलता कि बीबी ने मौला से कोई सवाल किया हो, कोई ख्वाहिश की हो। बस एक ख्वाहिश अनार की थी और मौला ने वो भी राह खुदा में खर्च कर दिया। बीबी ने बता दिया कि औरत अपने शौहर को नेकी में कैसे साथ दे सकती है। और आगे बढ़िए, अगर एक जौजा के फराइज का सलीका सीखना है तो ज़रा शहजादी ज़ैनब सलामुल्लाही अलैहा की ज़िंदगी पर नज़र करें कि ये वो बीबी है कि जिन्होंने बेहतरीन खानदारी का हक अदा किया, जौजा का ऐसा किरदार निभाया। तारीख लिखती है कि जनाब जाफर इब्ने अब्दुल्ला रसूलल्लाह की दुआ से इतने बड़े ताजीर बने, इतने बड़े मालदार थे, अपने वक्त में सबसे बड़े मालदारों में आपकी गिनती हुआ करती थी। मगर शहजादी ज़ैनब ने इतनी सादा ज़िंदगी गुजारी है। तारीख लिखती है कि जनाब जाफर इब्ने अब्दुल्ला का ये तर्ज ज़िंदगी था कि आप खुदा की राह में अपना माल खैरात किया करते थे, हत्ता कि इतनी खैरात आपकी मशहूर थी कि लोग आपकी खैरात के भरोसे पर कर्ज़ा लिया करते थे। कहते थे कि आप कर्ज़ा दीजिए कि जब जाफ़र खैरात करेंगे तो उस वक्त आपका कर्ज़ा अदा कर दूँगा। सुभान अल्लाह। और शहज़ादी ज़ैनब ने उनकी नेकी में उनका बराबर साथ दिया। अगर बीबी चाहती तो आराम की ज़िंदगी गुजार सकती थी, बीबी चाहती तो महलात में रहती, बेहतरीन ज़िंदगी गुजारती। मगर सानिए जहरा है, जिस तरह माँ ने ज़िंदगी गुजारी है, जिस तरह नानी ने ज़िंदगी गुजारी है, शहज़ादी ज़ैनब ने भी उसी तरह सादा ज़िंदगी गुजार कर बता दिया कि एक औरत अपने शौहर का नफ्स ईमान है और नेकी में उसका किस तरह साथ दे सकती है। सुभान अल्लाह। और आखिरी किरदार एक घरेलू ज़िंदगी में जो औरत निभाती है वो माँ का किरदार है। और माँ के बारे में कहा गया, खुदावंद करीम ने उसे इतने हुकूक से नवाजा है, कहा गया कि माँ के कदमों के तले जन्नत औलाद की है। माँ का हक बाप से तीन गुना ज़्यादा रखा गया। अब जहाँ हक ज़्यादा है वहाँ ज़िम्मेदारी भी सबसे ज़्यादा है। माँ की ज़िम्मेदारी है कि वो अपने औलाद के ईमान की हिफाजत करे, उसकी बेहतरीन तरबियत करे, उनकी खिदमत करे, उन्हें नाज़ो नाम से पाले और शरायत इस्लाम से आगाह करे, दीन और दुनिया की उन्हें तालिमात से आरास्ता करे। अगर तरबियत औलाद का सलीका सीखना है तो ज़रा नज़र करबला की उन माओं की जानिब कीजिएगा कि जहाँ माओ ने अपने औलाद को वक्त के इमाम पर न्योछावर कर दिया। माएँ ऐसी क़ुरबानी का जज्बा रोज़े आशूरा दिखा रही हैं कि जो अपने आप में बेमिसाल हैं। अल्लाह अकबर। आज़ादार सैयद शहदा दिल चाहता है कि आज उन माओ को अपनी औलाद का पुरसा दिया जाए, तमाम माओ को उनकी लुटी हुई गोद का पुरसा दिया जाए। ये माएँ कि जो अपने औलाद की क़ुरबानी करके शाम गरीबा में सर को झुकाए हुए बैठी हुई हैं। अज़ादारन सैयद शहदा शाम गरीबा का वो मंजर ज़रा तस्वुर में लाए कि जब बीबियों की मखने छिन चुके हैं, औलाद को क़ुरबान कर चुकी है, मौला हुसैन का सर नोके नैजा पर बुलंद हो गया है, 10,000 का लश्कर खैमे हुसैनी को ताराज करने के लिए टूट पड़ा है, खैमों में आग लग गई है, एक एक बीबी एक खैमे से दूसरे खैमे में पना ले रही है। शहजादी ज़ैनब का हाल यह है, हर जलते हुए खैमे में बीबी दाखिल हो रही है, मौला सज्जाद को तलाश कर रही है। वो वक्त भी आया कि एक जलते हुए खैमे से बीबी इमाम वक्त को अपने दोष पर उठाए बाहर निकली। मैंने
मैंने बहुत आसानी से कह दिया, जरा तसव्वुर कीजिए कि बीबी की ज़ईफ़ी कुजा, वक्त के इमाम कुजा, मौला हुसैन के मसाइब कठिन तरीन। हम ये सुनते हैं कि जब अली अकबर जैसे जवान को मौला ने एक तरह उठाया, अपने दोष पर संभाल कर खेमे में लाए, शाह शहजादी ज़ैनब वो है कि जो आलम ज़ईफ़ी में वक्त के इमाम मौला सज्जाद को जलते हुए खेमे से निकाल रही है। वो वक्त भी आया कि जब तमाम खेमे जल चुके, बीबी असर को झुकाए बैठी हुई है, टूटा हुआ नैजा लेकर शहजादी ज़ैनब और उम्मे कुलसूम अल हाफिज़ वल हफीज कहकर पहरा दे रही है। शहजादी ज़ैनब ने देखा कि आगे से एक घुड़सवार आ रहे हैं। बीबी ने आवाज दी, कहा आने वाले, हमारे बच्चों पर अभी खशी तारी है, हमारे खैमे ताराज हो चुके हैं, तमाम अजबाब लुट चुका है, अगर तुझे कुछ लूटना है तो सुबह के उजाले में आकर लूट जा, अभी हमारे बच्चे गश खा कर संभले हैं, बस आने वाला रुकता नहीं है। बीबी ने कहा कि आने वाले, तुझे अब्बास की बहन हुक्म दे रही है कि सुबह के उजाले में आ, आने वाला बढ़ता चला जा रहा है। वो वक्त भी आया कि जब अब्बास की बहन को गैज आया, अली की बेटी ने आगे बढ़कर आने वाले के घोड़े की लजाम को थामा, कहा तुझे अली की बेटी हुक्म दे रही है। बस वो लम्हा था, आने वाले ने अपने नखाब को उल्टा, शहजादी ज़ैनब ने अजीब नजर देखा, बीबी देख रही है कि वो बाबा कि जिसने 19 माह रमजान को भाई से वादा किया था वो आ गए हैं। अज़ादारो दुनिया का ये दस्तूर होता है कि जब भी कोई गमजदा बेटी अपने बाप से मुलाकात करती है तब तमाम अहवाल को बयान करती है, मगर अफसोस तारीख ये लिखती है कि बीबी बजाय इसके कि मौला की जानिब दौड़ती, शहजादी खैमे की जानिब दौड़ी है। उन जले हुए खैमों में पना लेकर बीबियों से सवाल करती है, बीबियों अगर एक छोटा सा चादर का टुकड़ा हो तो दे देना कि मैं अपने चेहरे को ढांक लूं कि मेरे बाबा आए हैं, कभी बाबा ने मुझे ऐसी कैफियत में ना देखा। अज़ादारा ने सैयद शहदा, बस वो वक्त भी आया कि जब बेटी ने तमाम वाकया अपने बाबा को बयान किया, अज़ादारा ने सैयद शहदा, वो वक्त भी शाम गरिमा में गुजरा है कि जब खैमे हुसैनी जल चुके, जले हुए खैमों में पानी आया है, उन माओ के दिलों पर क्या गुजरे हो कि जिनके बच्चे 3 दिन की प्यास को सहकर इस दुनिया से चले गए, माओ की नजरों के सामने बच्चों को ज़िबह कर दिया गया, आज 3 दिन के बाद बीबियों के सामने पानी भी आया है, खाना भी आया है। वक्त के इमाम बीबी ज़ैनब के पास गए, कहा शहजादी ज़ैनब, ऐ फूफी अम्मा, थोड़ा सा पानी नोश फरमा लीजिए। शहजादी ज़ैनब कहती है, सज्जाद मैं पानी कैसे पीऊं कि मेरा माजा या भूख प्यास में शहीद कर दिया गया। इमाम ने बाएजाज़ इमामत 2 उंगलियों की जानिब इशारा किया, यहाँ बीबी ने मंजर देखा, क्या देख रही है कि यहाँ आबे कौसर की सभी लगी हुई है, रसूल अल्लाह मौजूद है, मौलाए कायनात मौजूद है, आका हसन मौजूद है, माँ भी मौजूद है, सभी मौला हुसैन से इसरार कर रहे हैं कि पानी को नोश फरमाया जाए, मगर मौला कहते कि जब तक मुकद्दर आते मत पानी न पिए, मेरी बहन ज़ैनब न पिए, मैं पानी न पीऊंगा। बस ये देखना था, शहजादी ज़ैनब ने कैसे आपको उठाया, सकीना के करीब गई, सकीना गश में है, बीबी ने कहा कि ऐ सकीना पानी आया है। जैसे ही पानी का नाम सुना, शहजादी की गशियों से आंख खुली, गश से आंख खुली तो सवाल किया, वह पुपी अम्मा पानी सबसे पहले मुझे क्यों दिया।
कर सकीना, तू हमसे सब छोटी है, कुंभे में सबसे छोटी बच्ची तू है, सबसे पहले पानी तू पिएगी, बस ये सुनना था। सकीना ने कैसे आब लिया, मख्तल में उतरी, बीबी ने संभाला सवाल किया, सकीना कहाँ का इरादा है, कहा पुपी अम्मा आपने कहा कि सबसे छोटे पहले पिएंगे, मेरा भैया अली असगर मुझसे छोटा है, इसी प्यास में इस दुनिया से चला गया। वो वक्त भी आया कि जब एक मंजर शहजादी जैनब देख रही है, तमाम बच्चे मौजूद हैं मगर सकीना मौजूद नहीं है। आजादारो शहजादियां परेशान हो गई हैं, बीबी बच्ची को तलाश कर रही है, शहजादियां सबसे पहले फुरात का रुख करके सवाल कर रही है। मौला अब्बास से सवाल हुआ कि अब्बास क्या सकीना वहां मौजूद है, आवाज ना आई। अब जैनबों में कुलसूम मख्तल में उतरे, वो मकाम पर पहुंचे कि जहां मौला हुसैन का लाशा है, आवाज दिए भाई हुसैन सकीना नजर नहीं आती, हुसैन की भी सर लाशे से आवाज आई, सकीना मेरे पास मौजूद है। शहजादी जैनब जब मौला हुसैन की लाशे के करीब गई, अजीब मंजर देखा, देखा कि सकीना उसी मौला हुसैन के लाशे पर अपने सर को रख कर आराम से सो गई है। बीबी तड़प उठी, शहजादी सकीना को जगाया, कहा बेटी लाशे की पहचान तो सर से होती है, बाबा का सर लाशे में मौजूद नहीं है, सर तन से जुदा हो गया है, फिर तुझे कैसे पता चला कि तेरे बाबा का ये लाशा है। शहजादी सकीना तड़प कर कहती है, पुपी अम्मा जब मैं बाबा को तलाश करते हुए आवाज लगाते हुए मख्तल में उतरी, इसी लाश बुरीदा से आवाज आई, है सकीना मेरे करीब आ जा। आजादारो हमने रिवायत सुन ली, बहुत आसानी से मैंने कह दिया, आपने आसानी से सुन लिया, जरा तसव्वुर कीजिए कि शहजादी सकीना मेरे मौला हुसैन के लाशे पर अपना सर रख के सोई है, तो मौला हुसैन का लाशा कितना जख्मी है। किसी ने मेरे चौथे आखा से सवाल किया था, मौला बताइए आका हुसैन रोजे आशूरा कितना जख्मी थे। मौला सज्जाद तड़प उठे, अंगूठी के नगीने की तरफ इशारा किया, कहा इस अंगूठी के नगीने की जितनी जगह मेरे बाबा के बदन पर सालिम न थी, कि हुसैन का लाशा जा बजा जख्मी था। मैं दस्ते अदब जोड़ कर कहूंगी, ऐ शहजादी सकीना आपके सब्र पर करोड़ों सलाम, ए बीबी उस लाशे पर आपने कैसे सर रखा, अपने बाबा के सीने पर कैसे सोई कि जिस लाशे पर एक अंगूठी जितनी जगह भी मौजूद नहीं।